अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक होंगे, मज़े में होंगे और ईद को एंजॉय कर रहे होंगे। और आज ईद का तीसरा दिन है और ईद के दिन आपको मैं कॉर्निश बीच की सैर करवा रही हूँ। दिन का व्यू है ये और आए मेरे साथ एंजॉय करें। ये जो दरमियान में आपको ये जो रोड नज़र आ रही है जिस पे वॉक कर रहे हैं लोग, ये वॉकिंग ट्रैक है जो कि दोनों रोड्स के दरमियान में बनाया गया है। इसमें आप आराम से वॉक भी कर सकते हैं। देखिए साइकिल भी लोग चला रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त ये बना तैयार किया गया हुआ है। देखिए लोग कितना एंजॉय कर रहे हैं। और फाइनली हम जो है वो इस टाइम बीच पे पहुंच चुके हैं और देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है इस टाइम। दिन के टाइम समंदर देखना, पानी देखना, बहुत एक पुरसकून सी फीलिंग्स है ये। बहुत ज़बरदस्त लग रहा है ये। ये देखिए ये टाइम है, सुबह के 7 बजे का टाइम है और लोग देखें कैसे यहाँ पे व्यू देखने आए हैं समंदर का। और बहुत ज़बरदस्त लग रहा है इस टाइम, खूबसूरत, इंतहाई खूबसूरत। और ये मेरी छोटी सी भतीजी, और देखें ये सुबह के टाइम जो है वो कितनी फ्रेश है इस टाइम।
कबाबिश पे नाश्ते के लिए। और ये जद्दा का जो है काफ़ी पुराना होटल है, 30-40 साल पुराना है। और लेकिन ये है कि खाना इसका बहुत मज़े का होता है, नाश्ता बहुत मज़े का होता है। ये देखिए भाई ने पराठा मंगवाया और हम लोगों ने पूड़ियाँ मंगवाई और बाकी सब बच्चों ने पूड़ियाँ मंगवाई। और बहुत मज़े का नाश्ता था और क्विक सर्विस थी और अच्छा रिस्पांस था। तो हमने बहुत इंजॉय किया नाश्ता इकट्ठे बैठ के एक फैमिली के साथ। जो डिनर, ब्रेकफास्ट, लंच वगैरह ये सब चीज़ें जो हैं वो फैमिली पूरी हो तो बहुत इंसान इंजॉय करता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और मैंने तो बहुत इंजॉय किया इसको बना के, और आप देख के इंजॉय करें। ये देखें भाई को कितना मज़ा आया और अब हमने इसके बाद चाय मंगवाई और चाय इंजॉय की। तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको वीडियो।